अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे एग करी। एग करी के लिए मुझे सबसे पहले चाहिए बॉयल एग। यहाँ मैंने तकरीबन 10 अंडे लिए थे जिसे मैंने बॉयल कर लिया था। अब जो है इसे मैं गरम ऑयल में फ्राई कर लूँगी। अब ऑयल में मैं एग को इतना फ्राई करूँगी कि गोल्डन हो जाएंगे। जब भी थोड़े गोल्डन होने लगेंगे फिर मैं इसे निकाल लूँगी और निकाल के मैं एक सेपरेट प्लेट में अलग से रख दूँगी। इसी ऑयल में हम जो है थोड़ा सा ज़ीरा ऐड करेंगे और इसे 2 मिनट के लिए भुनेंगे। अब ज़ीरे को थोड़ा भुनने के बाद अब इसमें मैं एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करूँगी। अब यहाँ मैं प्याज को थोड़ा सा भून लूँगी। अब 2 मिनट के लिए मैं प्याज को फ्राई करूँगी ताकि ये जो है वो गोल्डन हो जाए। जैसे ये गोल्डन होने लगेगा अब यहाँ पे मैं जो है अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी। यहाँ मैंने तकरीबन 1.5 चम्मच डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट। अब उसके बाद इसको 2 मिनट के लिए इसको भी भूनूँगी। अब इसको भुनने के बाद मैं इसमें टमाटर का पेस्ट ऐड कर लूँगी। अब टमाटर के पेस्ट को मैंने 2 टमाटर लिए हैं और उसका पेस्ट बना लिया। अब टमाटर के पेस्ट में इसमें ऐड करने के बाद इसको भूनूँगी। अब टमाटर भुनने के बाद मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। यहाँ मैंने आधा चम्मच लिया है नमक का, 1 चम्मच मैंने डाली है इसमें लाल मिर्च की और आधा चम्मच में मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर और आधा चम्मच डाल रही हूँ गर्म मसाला पाउडर। अब यहाँ पर हम अपने मसालों को भून लेंगे। अब मसाले को हमने इतना भुनना है कि इसका जो ऑयल है वो मसाले से अलग हो जाए। देखिए मसाले को हमने इतना भुना है कि इसका ऑयल अलग हो गया है। अब इसमें जो है मैं आधा कप ऐड कर दूँगी दही का। अब दही डालने के बाद हम इसको दोबारा से भून लेंगे। 2 मिनट तक हम इसको अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे हमारा मसाला जो है वो अच्छे से भुन गया है। अब मसाला भुनने के बाद हम इसमें शामिल कर देंगे पानी। यहाँ मैंने 1 गिलास पानी का डाला है। पानी शामिल करने के बाद मैं इसको हाई फ्लेम पे रख दूँगी यहाँ तक कि इसका बॉयल आ जाएगा। जैसे ही इसमें बॉयल आने लगेगा इसमें मैं एग शामिल कर दूँगी। यहाँ मैंने सारे एग शामिल कर दिए हैं। अब मैं इसके ऊपर आधा चम्मच जो है गर्म मसाले का डालूँगी और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल के इसको 5 मिनट पकने के लिए रख दूँगी। यहाँ मैंने इसको 5 मिनट के लिए पका लिया है। आप देख सकते हैं 5 मिनट के बाद मैं इसमें सब्ज़ मिर्चें ऐड कर दूँगी। यहाँ पर मैंने 2 बड़ी मिर्चें शामिल की हैं और थोड़ा सा हरा धनिया डाल के इसको 5 मिनट के लिए दम पे रख दूँगी। देखिए हमारी एग करी अच्छे से बनके तैयार है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़।